वालेकुम सलाम। जी किधर हो? घर घर पे। मैं ना भी आता हूँ, कुछ चलते हैं शॉर्ट मारने। किधर? हाँ कल अभी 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 किधर आएगा तू? 150 रुपये। 150 रुपये तो मैं किधर आऊँ? पूरे एक्सप्लोर मारना। तो आप लोगों को यहाँ पे लाल जी मैं फ्रंट का आविष्कार चेक करवाऊँ तो आप देख सकते हैं हमारे सामने खड़ी हुई जी एक अदद होंडा डेल सोल, और ये वही डेल सोल है जो कि आपको मेरे पुराने ट्रैक वाली वीडियोस में नजर आएगी, जो कि ट्रैक के ऊपर पटाखे मार मार के सारों के कान कून पाड़ के रख देती थी। तब इस गाड़ी का नाम था जी D15B 1500 सीसी होंडा का इंजन सिंगल बी टेक वाला। लेकिन अब यहाँ पे वक्त बदल गया, हालात बदल गए, इस गाड़ी के इंजन के मामलात बदल गए। अब इसके अंदर जो D15B इंजन था वो चुके बात टूट दे गया और लाल जी मेरे फ्रेंड ने। चल ठीक है मैं आ जाता हूँ। कितनी देर में? मैं बस कपड़े चेंज करके तो निकल रहा हूँ, समझ गया। आधे घंटे में तेरे पास। चल ठीक है। ओके ओके मैं पहुँच रहा हूँ। उधर पहुँच जा। चल मैं आ रहा हूँ तेरी। उधर तू पहुँच ही जा जल्दी से जल्दी। ठीक है मैं उधर से पिक करता हूँ, उधर से। ठीक है ओके। समझ गया है ना? हाँ समझ गया है ना? हाँ समझ गया। अकेला आ रहा है? अकेला ही। ओके ओके पहुँच उधर। पहुँच। Oh shit, here we go again. उमर चल चल इजी हो गए। आ जाओ जगह बना दो जी। स्पेयर दे दो, वीडियो बना। मैनेजमेंट 2 मिनट, बड़ी मेहरबानी आपकी। बढ़ दी आ जाओ। जगह बना दो जी, जगह बना दो। निकल गई है, निकल गई है, निकल गई है। 1 2 3 बट मुझे ये था या तो मेरा फ़ोन गया या तो मैं गया। मैं कहा फ़ोन को बचाऊं या खुद को बचाऊं। मैंने इधर से पकड़ लिया फ़ोन को यूँ।
मैं बहुत मजेदार चीज दिखाता हूँ। ये था सादा K24। सादा K24 ठीक है। अब मैं वैशी K24 दिखाता हूँ आपको। वैशी K24 ये देखो जी, ओहो K20 टाइप आर। क्या बात है, क्या बात है। ये गाड़ी कौन सी है? ये डेल सोल है। बदनाम कर दो, ये नशे करता है, कुछ नहीं करता। जितना मैं जितना पाना मैं जीगा उन्हीं को। I can't get out of bed, no drugs make me bad. I can't get out of bed, yeah, drugs are bad. I can't get out of bed, no drugs make me bad. I can't get out of bed, yeah, drugs are bad. she baby I won't tell nobody 내가 널 지켜줄게 however you want it my dear Do you want to party? Who it up she baby I won't tell nobody 내가 널 지켜줄게 however you want it my dear
डॉक्टर साहब के साथ बैठे हैं जिन्होंने सामने इन्होंने जी k20 लगाया हुआ है गाड़ी पे और स्टेट ट्यून का टिकट लगाया हुआ है सामने स्टिकर अभी इसका हम 0 to 100 चेक करेंगे मैं सामने रखूँगा और ये k20 बहुत तेज़ है इसको बहुत जाते हैं मेरी रेस की बात बहुत दूर है ना हाँ k20 इधर ओके करिए ठीक है मैं ज़रा वीडियो सुना क्योंकि सेट से आते हुए नहीं बल्कि इस साइड पर ट्रैफिक कम हो रुक जाए रोक मीटर की तरफ मेरा कैमरा करना ठीक है ये ज़रा इसको ओपन रूफ है ज़रा आप लोगों को कराना नहीं है अच्छा फ्लैश में बंद करूँ क्योंकि पता नहीं चल रहा था ओके चल अच्छा मुझे नहीं पता चला कितने में हुआ है ये आप लोगों ने काउंट करके ना कमेंट्स में बताना कि 0 to 100 कितनी देर में हुआ बाकी मैं वीडियो देख तो लूँगा चेक भी कर लूँगा ठीक है लेकिन लिटरली मुझे नो आइडिया क्योंकि एक तो मैं सामने देखता कि इधर देखता ये मुझे भी नहीं पता था मैं सामने देख के डर रहा था मैं कहा अल्लाह क्योंकि रोड भी थोड़ा बम्पी था और उसकी गाड़ी नीचे हुई तो उछल भी रही थी चढ़ भी लग रहा था लेकिन एक दफ़ा फिर भी हम ट्राई करेंगे क्या पता इस दफ़ा चेंज होता है कि 2 दिन ट्राई लेनी चाहिए अब मैं ना हाँ अब थोड़ा रनिंग में करते हैं लेके क्योंकि पहले मेरा चलो भाई साहब लिटरली फ्रंट व्हील ड्राइव का मजा है फर्स्ट टाइम मुझे ठीक है इसका पहले वाला भी इंजन बहुत अच्छा था वैसे उसकी ना जरा फर्स्ट टाइम जो हद चढ़ते हैं बंदे की बंदर की आजमाजी चढ़ जाए इसने उसका बुरा हिसाब किया था इसका इंजन पहले वाला ही बहुत तेज़ है डी सीरीज़ का था अभी भी माशाल्लाह बहुत तेज़ है बस थोड़े छोटे मोटे इसने ओ ट्यून करानी है मैं कहता हूँ कि कहाँ में पहुँच जाएगी भला आपने मुझे कमेंट्स में ला देता ना ये 0 to 100 कितनी देर में हुआ मुझे लिटरली सारे आगे व्लॉग में बेफिक्र हो Spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. It's hard to breathe.